Safraj, seven losses in the World Cup. Do you think the rivalry between India and Pakistan has been obsolete right now? I think if you talk about the World Cup matches, definitely we're not winning the World Cup matches. I think it's a pressure game. Those teams who pressure handle good, that's why India win today and previous also. Do you think the rivalry has become obsolete? Rivalry game. Yeah, absolutely, your words is difficult. What does that mean? I had. No, I don't think so. It is funny. You know, if you see in 90s, you know, Pakistan is upper hand, but definitely at the moment India's team better than Pakistan. That's why they won matches, more matches. You chose to bowl first, and then India put up a big total on the board. So, do you think that perhaps now in hindsight, you would have also wanted to bat first and put up a total and put India under pressure? No, I think we won a good toss. I think we didn't capitalize that thing. You know, when we see the pitch early on, a little bit moisture on the pitch, so we used the condition. I think we didn't hit the right areas, and credit goes to Rohit as well. He played really well today. Suppose you dropped a specialist bowler and a specialist batsman for two all-rounders. Do you think, looking back now, that was the right decision? I think it is the right decision. We're going with the five bowlers and six batters. So I think our decision is right. Safraz, when you were coming off the field there, the teams, Mohammad Amir seemed quite agitated, there's a lot of finger pointing and head shaking. Why was he so unhappy, and what was he saying? Why was he like that? I didn't see anything like that. I think maybe he trying to take wicket, but unfortunately he didn't get wicket. That's why he's upset, but otherwise he's fine. What disappointed you most about your team's performance today? Definitely it is very disappointing. It is hurting. You know, we're going really well, especially if you talk about our batting. I think when we lost first wicket, and Imam and Fakhar, they made a good partnership. Our message is just said, just stay on the wickets and just try hit 4, 6 and 7 in the WhatsApp. But unfortunately, we lose so many wickets, and that's why we lost the match. Sir Faraz, senior players not rising to the challenge. How much of a worry is it while youngsters are showing the way? What is the plan behind? I think if you talk about not only the senior player, I think if you talk about the whole team, I think our whole team is not performing well in all three departments. I think we have to, I think, been not playing well in the whole department, not fielding, bowling and batting. If you see today's match, I think batsmen made a good start. I think Babar and Fakhar, they played really well. But unfortunately, we lose so many wickets. This is a turning point. That's why we lose today. सरफराज बार बार बात होती है सीनियर प्लेयर्स की तो इस टूर्नामेंट में अभी तक पांच मैचेस में जिस तरह एक मैच तो वॉश आउट हो गया सीनियर्स ने परफॉर्म किया तो अब आप क्या समझते हैं कि इस टूर्नामेंट के बाद फिर सर जोड़ के बैठना चाहिए कि फिर फ्रेश ब्लड जो है वो पाकिस्तान टीम में इंडक्ट किया जाए देखिए अभी तो चार मैचेस बाकी हैं और आई थिंक अभी जो है हमारे मैचेस जो हैं आई थिंक हमें ये तो सब चीज़ें तो बात की बात है लेकिन मैं बस अभी यही कहूँगा कि ठीक है हमने अच्छी क्रिकेट नहीं खेली लेकिन अभी हमारे पास चार मैचेस हैं हमारा टारगेट यही है कि हम जो है इन चार मैचेस में अच्छी परफॉर्मेंस दें कोशिश करेंगे चारों मैचेस जीतें क्योंकि अभी ओपन पूल है आज का मैच बिल्कुल एज अ टीम जो है हमारे लिए अच्छा नहीं था लेकिन मैं पूरी उम्मीद हूँ कि हमारी टीम बाउंस बैक कर सकती है अगले चार मैचेस में सरफराज जब टीम वर्ल्ड कप के लिए आ रही थी तो सब प्लेयर्स और आप कहते थे कि इंडिया के खिलाफ मैच भी जस्ट एक मैच है अच्छी बात थी कि इसको जस्ट जनरल मैच लिया जाता हार गए हार जीत भी खेल का हिस्सा है मगर बॉडी लैंग्वेज जिस तरह की प्लेयर्स की है आज जैसे दिखी वो आपके लिए थोड़ा सा परेशान कुन है क्योंकि चार मैचेस जैसे आपने बोला अभी पड़े हैं वर्ल्ड कप से टीम बाहर नहीं हुई है वर्ल्ड कप में अभी भी पाकिस्तान टीम है चार लगातार जीत के हम फिर भी वर्ल्ड कप में रह सकते हैं तो इस तरह की बॉडी लैंग्वेज एज ए कैप्टन आपके लिए परेशान कुन है आई थिंक ऑब्वियसली आपको ज़्यादा बेहतर लग रहा होगा लेकिन ऑब्वियसली ये कि प्लेयर तो है अपनी कोशिश से जान मार रहे हैं लेकिन ये कि हमें इन चीज़ों को देखना पड़ेगा क्योंकि फील्डिंग में काफ़ी हम लोग लैप्सेस कर रहे हैं आज भी हमें कुछ चांसेस थे जो कि अगर हम अवेल कर लेते
तो आई थिंक जो है वो अच्छा हो सकता था रोहित के, तो जो दो रन आउट थे थोड़ा बहुत वो अनलकी भी रहा, लेकिन अगर आप देखें अगर वो रन आउट हम अवेल कर लेते थे तो आई थिंक थोड़ा मैच की पोजीशन बेहतर हो सकती थी। तो एज अ कैप्टन आई थिंक बॉडी लैंग्वेज इतना बड़ी साइन नहीं है, आई थिंक हो सकता है कि आपको आप लोगों को शायद ऐसा लगा हो, लेकिन लड़के अपनी तरफ से पूरी एफर्ट कर रहे हैं, पूरी कोशिश कर रहे हैं। अनफॉर्चुनेट रिजल्ट जो है वो हमारे हक में बेहतर नहीं आ रहा, तो मैंने जैसे पहले मेंशन किया इंशाल्लाह अभी हैं चार मैचेस इंशाल्लाह, और यही टाइम है कि हम लोग अपने आप को उठाएं और टूर्नामेंट में कमबैक करें। सरफराज, आप समझते हैं कि आपकी आपकी जो टीम है मेंटली और फिजिकली 100% फिट है, जो एक रिक्वायरमेंट होती है किसी भी इंटरनेशनल और स्पेशली वर्ल्ड कप जैसे इवेंट में? क्योंकि जब टीम सेलेक्ट हुई थी उस वक्त भी एक खिलाड़ी के बारे में चीफ सेलेक्टर ने तो कहा था कि जी हमने फेवर दिया है, कंप्रोमाइज मतलब था, तो आप समझते हैं कि 100% आप फिट टीम के साथ आए मेंटली और फिजिकली? देखिए ऑब्वियसली आप हार गए तो ऑब्वियसली ये सब बातें होती हैं, लेकिन मैं समझता हूँ कि लड़के जो हैं वो पूरी तरह 100% फिट हैं। ठीक है, जो एक बात वो थी वो बिल्कुल इमाद के साथ था, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है, जितने भी आप सारे लड़के देखेंगे सारे जो है अपना फिटनेस टेस्ट पास करके यहाँ पर आए थे, और ऑब्वियसली जब हारते हैं थोड़ा सा मोरली जो है वो टीम गिरती है, लेकिन मैं अभी भी समझता हूँ कि हमें गिरने की ज़रूरत नहीं है, अभी हैं हमारे पास चार मैचेस, जो नेवर नो, ओपन पूल है, कुछ भी हो सकता है, अगर हम अपने आप को बैक करेंगे तो इंशाल्लाह रिजल्ट बेहतर आ सकते हैं। सरफराज, आज सारा दिन यही चलता रहा कि आपने गलती की है, टॉस जीत कर बैटिंग उनको करा दी, जिस तरह चैंपियंस ट्रॉफी में कोहली ने किया था, और पीएम ने भी और आपके जो हमारे लेजेंड कैप्टन है इमरान खान साहब ने भी यही कहा था कि पहले टॉस जीत कर बैटिंग करनी चाहिए, क्या ये गलत फैसला हुआ आपकी नज़र में? नहीं देखिए, मैं आपको बताता हूँ कि हमने टॉस जीत के जो बॉलिंग का फैसला था हमारा, अगर आप विराट कोहली का भी देखेंगे तो वो भी बहुत कीन थे बॉलिंग करने के लिए, क्योंकि पिच जो है वो हमने दो दिन से पिच देखा नहीं था, और कल पूरा दिन आपको पता है कि यहाँ पे बारिश होती रही है, पूरी रात बारिश होती रही है, जब सुबह भी हमने आके देखा तो पिच में काफ़ी मॉइस्चर मौजूद था, और ये भी चीज़ हमारे जहन में थी कि रेन हो सकती है, डकवर्थ जो है वो इम्पॉर्टेंट होता है। मैं समझता हूँ कि अगर वहाँ पे विकेट नहीं गिरती 10-15-20 मिनट अगर हम लोग और खेल जाते तो अगर डकवर्थ आता तो शायद इतने रन नहीं आते जितने रन अभी आए। आई थिंक वो बैक टू बैक जो हमारी विकेट गिरी हैं जिसकी वजह से ये चीज़ें हो गई, तो हमने दो तीन चीज़ें ध्यान में रखी थी, एक तो पूरी रात जो है कल पूरा दिन जो है वो बारिश होती रही यहाँ पे, और उसके अलावा ये भी ध्यान में था कि हमारे डकवर्थ जो है वो आएगा, अगर हम उनको अच्छा कंटेन कर सकते हैं तो चीज़ हमारे हक में बेहतर हो सकती है। सरफराज, अपनी कैप्टनसी और फिटनेस दोनों से मुतमईन है? मेरी बात कर रहे हैं? जी सर, अल्हम्दुलिल्लाह। सरफराज, पिछले काफ़ी दिनों से सुनने में आ रहा है जब से टीम यहाँ पे आई है कि ड्रेसिंग माहौल रूम का जो माहौल है वो काफ़ी ख़राब है, सीनियर्स आपके साथ आवन नहीं कर रहे और आप सीनियर के साथ, और उसका मज़ारा आज भी हुआ कि आपने दोनों सीनियर्स बॉलर्स हफीज़ और शुएब मलिक को एक एक ही ओवर करवाया और उनसे काम लेने की कोशिश नहीं की। नहीं सर, ज़रूरत ही नहीं पड़ी उस वक्त, क्योंकि आपको पता है दोनों सेट बैट्समैन खेल रहे थे, तो मैंने कोशिश की कि जो मैंने पांच बॉलर खिलाए हैं इसीलिए हमने आज पांच बॉलर पिक किए थे कि उनसे ही बॉलिंग कराई जाए, जहाँ ज़रूरत पड़ती तो बिल्कुल बॉलिंग करवाता, पिछले मैचेस में बॉलिंग कराई है दोनों से जहाँ जहाँ ज़रूरत पड़ी। आई थिंक आज जो जब जिस टाइम पर मैंने उनको यूज़ किया मैंने थोड़ा चेंज करने की कोशिश की थी कि शायद एक आध विकेट वहाँ पर मिल जाए, लेकिन वो दोनों सेट बैट्समैन खेल रहे थे तो इसी वजह से ज़्यादा उनको यूज़ नहीं किया। और जहाँ तक रही बात ड्रेसिंग रूम की, तो ऐसी कोई बात नहीं है, दोनों जितने भी हमारे लड़के हैं सब एक दूसरे को बैक कर रहे हैं, और आपको मैंने पहले भी मेंशन किया कि जब हारते हैं तो ऐसी चीज़ें हो जाती हैं, लेकिन ऐसी चीज़ें बिल्कुल भी नहीं। ऑब्वियसली टीम हारती है मोराल बिल्कुल डाउन होता है, लेकिन मैंने जैसे मेंशन किया कि एज अ कैप्टन एज अ टीम जो है वो अभी भी हमारे पास मौका है, चार मैचेस हैं हमारे पास, अगर हम अपने आप को बैक करें थोड़ा सा और स्ट्रॉन्ग आएँ तो हम बेहतर कर सकते हैं एज अ टीम। सरफराज,